मिस्टर गणेशा प्लीज पिक अप द कॉल। गणेशा जी आप कहाँ पर हैं? आपका फ़ोन का घंटी बहुत देर से बज रहा है, कृपया करके अपना फ़ोन उठा लीजिए गणेशा जी। गणेशा सर प्लीज रिसीव द कॉल। गणेशा सर आपका मोबाइल का रिंगटोन बहुत देर से बज रहा है, कृपया करके अपना फ़ोन रिसीव कर लीजिए गणेशा जी।